इस वक्त की बड़ी और अहम जानकारी के साथ इस वक्त की बड़ी खबर, अहम जानकारी सामने। भारत के 6 राज्यों में आज शाम मॉक ड्रिल की जाएगी। पाक बॉर्डर से सटे राज्यों में यह मॉक ड्रिल होगी। लोगों को सतर्क रहने की हिदायत दी जाएगी। हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ में यह मॉक ड्रिल होगी। जम्मू कश्मीर, राजस्थान, गुजरात में मॉक ड्रिल की जाएगी। इस दौरान सायरन बजेंगे, ब्लैकआउट अभ्यास किया जाएगा। वहीं आपातकालीन स्थितियों से निपटने की तैयारी के चलते ये मॉक ड्रिल की जाएगी। ये बड़ी और अहम जानकारी आपको बता दें, भारत के 6 राज्यों में आज शाम मॉक ड्रिल का आयोजन किया जाना है। पाक बॉर्डर से सटे राज्यों में मॉक ड्रिल की जाएगी और इस दौरान लोगों को सतर्क रहने की हिदायत दी जाएगी। ये बड़ी और अहम जानकारी। हरियाणा, पंजाब, चंडीगढ़ में ये मॉक ड्रिल होगी। जम्मू कश्मीर, राजस्थान और गुजरात में भी मॉक ड्रिल का आयोजन किया जाएगा और इस दौरान सायरन बजेंगे और ब्लैकआउट अभ्यास किया जाएगा।